हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए लिया एक कॉप्सिल सिरप जो कि सिप्ला फार्मा कंपनी की आती हैं। अगर आपको सूखी खांसी हो रही हो तो आप कॉप्सिल सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। कॉप्सिल सिरप का बहुत ही अच्छा और शानदार रिज़ल्ट है। ये आपको मार्केट में हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल मिल जाती हैं। ये एक शुगर फ्री आती है, जो शुगर वाले पेशेंट भी उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको एलर्जी की वजह से खांसी हो रही है तो उसके लिए भी बहुत ही अच्छी और यूज़फुल सिरप है। ये अच्छा और फास्ट काम करती हैं। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें दोस्तों तो 99 रुपीज़ की आती है, जो कि आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती हैं। अगर आपको खांसी या फिर कोल्ड है या फिर थ्रोट इन्फेक्शन है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही अच्छी और बेस्ट सिरप है। जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।